अगर खांसी और पुरानी कफ ने जान निकाल रखी है तो बस एक नींबू से इलाज देख लो। असर ऐसा कि डॉक्टर भी हैरान रह जाए। दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं एक ऐसी देसी जादुई दवा जो पुरानी सी पुरानी खांसी और सूखी कफ को जड़ से खत्म कर देगी। बस एक नींबू लीजिए और उसके ऊपर 3-4 लौंग ऐसे चुभो दीजिए। अब इसे गैस पर हल्का सा गर्म कर लीजिए, फिर ठंडा होने दीजिए और लौंग निकाल दीजिए। अब उस नींबू के रस में डालिए थोड़ा काला नमक, जरा सी हल्दी, चुटकी भर काली मिर्च और 1 चम्मच शहद। इसे अच्छे से मिला लीजिए और दिन में 3 बार सेवन कीजिए। खांसी, गले की जलन और बलगम सब गायब।